बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कैटल मार्केट कराची। फ्रेंड्स, इस वक्त मैं सुरती कैटल फार्म पे मौजूद हूँ। आपको 2019 का इनका माल सारा दिखा रहा हूँ। कलेक्शन बहुत ही खूबसूरत बछड़ियाँ हैं। अच्छा, अगर आप ये वीडियो पाकिस्तान मीडिया टुडे मेरे चैनल पे देख रहे हैं तो काइंडली मेरा नया चैनल कैटल मार्केट कराची ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हर लेटेस्ट वीडियो उस पर आएगी सबसे पहले। उसके बाद फिर मैं उसको किसी दूसरे चैनल पर डालूँगा। लिंक आपको कैटल मार्केट कराची का डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, और फर्स्ट कमेंट में भी मैं कैटल मार्केट कराची से कमेंट करके उसको पिन कर दूंगा, तो वहाँ से भी आप चैनल विज़िट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो काइंडली लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। लाइव आना था मैंने यहाँ से, लेकिन यहाँ नेटवर्क प्रॉब्लम बहुत है, तो इंशाल्लाह जब मंडी में इनका टेंट लगेगा तो वहाँ पर इंशाल्लाह लाइव आ जाऊँगा, अगर वहाँ पर नेटवर्किंग सही आई तो। एक से बढ़कर एक बछड़ी है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है। लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, और माशाल्लाह का कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह नज़र बद से बचाए। नौकरियों की यहाँ पे लाइन लगी हुई है, 1 2 तीसरी वो दिखाई, चौथी आ गई माशाल्लाह। ये देखें यार, ओए होए होए, माशाल्लाह अलग ही वेट है यार। वालेकुम अस्सलाम। ये देखें ज़रा, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बछड़ी है। ये तो अपनी है। चलें जी, नेक्स्ट सेक्शन में मूव करते हैं आगे। देखें माशाल्लाह अलग ही खूबसूरती है, अलग ही प्रिंट है। वीडियो काइंडली लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। हमारी मेहनत को, कोशिश को, स्ट्रेंथ को मोटिवेट करने के लिए काइंडली इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट कौन सा कैटल फार्म विज़िट करना चाहिए ये भी मुझे कमेंट करके बताएं। मेरी तो कोशिश है। ओए होए होए होए, माशाल्लाह इसकी आंखें देखें। लेट मी जस्ट जूम इनटू हर आइज़। ऑसम है, ऑसम। ओहो हो, माशाल्लाह अजीब खूबसूरती है भाई, माशाल्लाह। ज़बरदस्त खूबसूरती है माशाल्लाह से। नेक्स्ट इज़ हेयर। एक और नौकरी। यहाँ पे कुछ घेनियाँ भी हैं। लाइव तो मेरा तो कनेक्ट ही नहीं हो रहा। मैंने खुद लाइव आना था लेकिन कनेक्ट नहीं हुआ। ये प्रिंट बहुत प्यारा है, माशाल्लाह माशाल्लाह।
बहुत खूबसूरत गहनी है माशाल्लाह से। वीडियो अगर पसंद आई तो काइंडली इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, अपना फीडबैक कमेंट में दिएगा। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए मेरा चैनल कैटल मार्केट कराची सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम।